ना हमें ना चढ़ना है और ना ही आकाश में उड़ना है। अरे वो मेरी बढ़ाई कर रहा है, मुझे महान बना रहा है बोल के उसके बातों को सुनकर कभी कभी हम लोग क्या होता है मालूम है कि चढ़ जाते हैं, है ना। चढ़ना मतलब तेलुगु में क्या बोलता है? हाँ वो चने के झाड़, हिंदी में बोलते चने के झाड़ में चढ़ जाना। अरे कितना अच्छा बोलता है, तो कितना अच्छा गाता बोलता चने के झाड़ में चढ़ेगा। हम लोग को चने के झाड़ में चढ़ना नहीं है, आकाश में उड़ना नहीं है, और जो आकाश में उसको नीचे नहीं लिखा है। प्रेज़ द लॉर्ड। हमको आकाश में जाना नहीं है और आकाश में जो है उसको नीचे नहीं लाना है। तो वचन हमें साफ साफ कहता है कि तुम तोड़े में ही विश्वासी योग्य रहो। किसमें? तोड़े में। जितना तुम्हारे पास है उतने में तुम कैसे रहना चाहिए? विश्वासी योग्य रहना चाहिए। विश्वासी योग्य मतलब क्या है? मुझे किसी ने ये चीज ला कर दिया कि भाई मैं आने वाले हफ्ते में मैं आपसे ये ले लूंगा, तो वो क्या करेगा लड़का? जब आप किसी को दे दोगे तो वो क्या करेगा? ये चीज को जो है संभाल के रखेगा, क्योंकि मुझे किसी ने दिया है, एक विश्वास के साथ मैं अपने पास रखूंगा। जब मैं वापस आऊंगा तो उससे मैं पूछूंगा, भाई मैंने आपको एक चीज दिया था रखने के लिए, वो आपके पास है क्या? वो क्या बोलेगा? हाँ भाई मैंने इस चीज को संभाल के रखा है, ये लो ये आपका है। हमें इसको बोलते हैं विश्वासी योग्य। तुम दोनों में विश्वासी योग्य रहना चाहिए। प्रभु ने आपको आपके जीवन में क्या दिया है क्या नहीं दिया मैं नहीं जानता, लेकिन जो भी आपको दिया है उसमें कैसे रहना चाहिए? कैसे रहना चाहिए? विश्वासी योग्यता में रहना चाहिए। और इस वचन को पढ़ेंगे मत्ती रचित सुसमाचार उसका 25वां अध्याय 23वां वचन को पढ़ेंगे। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 25वां अध्याय 23वां वचन। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य धन्य हे अच्छा और विश्वास योग्य दास, हे अच्छे और विश्वासी योग्य दास, तू तोड़े में विश्वास योग्य रहा। तू तोड़े में विश्वासी योग्य रहा। मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कम ऑन, तेलुगु में पढ़ेंगे। इस पे 23। బలా నమ్మకమైన మంచి దాసుడా, నీవు కొంచెములో నమ్మకముగా ఉంటివి, నిన్ను అనేకమైన వాటి మీద నియమించెదను। आमेन। तुम तोड़े में विश्वासी रहो। जब तुम तोड़े में विश्वासी रहोगे मैं तुझे बहुत चीजों का अधिकारी बनाऊंगा। हालेलुया, बोले यीशु मसीह की। हमें ज्यादा नहीं चाहिए, हमें भर भर के किधर रखेगा, किधर संभालेगा, किसको बोलेगा, किसको रखेगा, हमें ज्यादा नहीं चाहिए। प्रभु कहता है कि मैं तुझे थोड़ा दिया हूं, उस थोड़े में तो विश्वासी रहोगा। जिस दिन तो उस थोड़े में विश्वासी योग्य रहेगा मैं तुझे बहुत चीजों का अधिकार बनाऊंगा। एक भी जना मिल गया। समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोल रहा हूँ? हालेलुया, हालेलुया। अभी मैंने एक छोटा सा मोबाइल लिया, छोटा सा मोबाइल लेने के बाद प्रभु तुझे धन्यवाद, तो आखिर ये तो दिया मुझे। तो ऐसे नहीं, प्रभु दिया तो दिया, थोड़ा बढ़ा देता तो अच्छा होता था ना, है ना। क्या बोलते, कभी डैडी या कभी हम लोग को कोई मोबाइल दिलाता, कोई चीज़ दे देता, डैडी मोबाइल दिया तो दिया, थोड़ा अच्छा वाला देते तो थोड़ा बढ़ा देते तो अच्छा लगता था ना। वो 5,000 का आपने दिया और 3,000 डालते तो थोड़ा बड़ा वाला मोबाइल आता था। बाप क्या बोलेगा? बेटा पहले इसको तो संभालना सीख। जिस दिन इसको तो संभालने लगेगा, जब मुझे एहसास होगा तब मैं तेरे बारे में आगे सोचूंगा। हालेलुया। जब वो बेटा जो है ये छोटे से मोबाइल को विश्वास योग्यता में मेरे पिता ने मुझे दिया है, और मेरे पिता ने मुझे दिया, इसको मैं संभाल के रखना है। हालेलुया। ये पिता ने मुझे दिया है तो मुझे कैसे रखना है? संभाल के रखना है। और मुझे अपने इस पिता के दिए हुए मोबाइल को विश्वास में
संभालना है और विश्वासी योग्यता मुझे बताना है। जिस दिन उसका पिता वापस आके पूछेगा कि मैंने तुझे लास्ट टाइम में तुझे एक मोबाइल दिया था, वो कैसे बता, बोलेगा पिता देखो, वो बोलेगा अरे वाह, जैसा है वैसे ही है, तो कितना इस्तेमाल तो कर रहा था, इस्तेमाल तो कर रहा था, लेकिन तूने इस चीज को संभाला, विश्वास योग्य हो गया। अभी पिता को क्या होगा, उस बेटे के ऊपर विश्वास बढ़ गया। तो छोटा मोबाइल को संभाल सकता है, मुझे पूरा विश्वास हो गया, अभी तो बड़ा मोबाइल को भी संभाल सकता है। हेलो भैया, मैं आपको एग्जाम्पल दिया, उदाहरण दिया। यीशु मसीह ने एक उपमान बताया, एक उदाहरण बताया लोगों को, मैं तुझे 5 दूंगा, तुझे 3 दूंगा, तुझे 1 दूंगा, तो इसमें से अपने विश्वासी योग्यता बताना। तब वो वापस स्वामी आया और सभी का लिस्ट पूछने लगा, मैं तुझे फलाना दिया, फलाना दिया, फलाना दिया, तेरा चीज क्या है? लोगों ने अपना अपना चीजों को वापस लेकर आया। तो क्या बोलता पता, जो छोटा था उसको पूछता है, तूने छोटा चीजों में विश्वास रखा, इसके लिए मैं तुझे आने वाले दिनों में ऐसे बड़े अधिकार दूंगा जो तू सारे चीजों पे अधिकार रख सकता है। हमारे पास अब जीवन में ना किसी के पास में यही बोलता हूँ, आज जो भी हमारे पास है, भले थोड़ा ऐसे थोड़ा भी क्यों ना हो, लेकिन प्रभु तुझे धन्यवाद जो तूने मुझे दिया। हालेलुया। हम थोड़े में विश्वासी लेना चाहिए। आज थोड़ा सा मेरे पास छोटा सा बिजनेस है, प्रभु धन्यवाद, काश तुझे बड़ा बिजनेस है। नहीं, जिस दिन तुम छोटे से बिजनेस को संभालोगे, प्रभु देख लेगा कि तेरा विश्वास कितना है, तेरे पास विश्वास कितना है, और तेरे विश्वास को मैं बढ़ाऊंगा बोलकर प्रभु ने कहा। छोटा चीज देकर हमारा परीक्षा लेता है खुदा, छोटा चीज को देकर परीक्षा लेता हमारा खुदा। जिस दिन हम छोटे चीजों में विश्वास योग्यता रहेंगे, तब खुदा हमें बड़ा अधिकार देगा। हम छोटा ही नहीं संभाल पाएंगे तो बड़ा क्या संभाल पाएंगे, राइट? इसके लिए वचन क्या कहते हैं साफ साफ, तुम छोटे में विश्वास योग्य बना, इसके लिए मैं तुझे बहुतों का अधिकार ही दूंगा। हालेलुया, कम ऑन, जोर से हालेलुया, कम ऑन, हालेलुया। हाँ, कहता है, हे उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है हे अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा और अपने स्वामी के आनंद में सहभागी करूंगा। हालेलुया। जब हम विश्वास योग्य होते हैं थोड़े चीजों में, हम अकेले बैठकर प्रार्थना करते हैं, हमें ये देखना है कि खुदा कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है, हमें वो देखना नहीं है। हमें ये देखना है कि प्रभु मैं आ गया, मैं तेरे सन्निधान में है। जब तुम अकेले घुटने टेकर प्रार्थना करोगे, तुम्हारा छोटा सा विश्वास का प्रार्थना प्रभु बड़ा कार्य कर सकता है। चाहे दोपहर के समय में हो, चाहे रात के समय पर हो, आपको दूसरे के बारे में सोचना नहीं है, लेकिन आपको जो प्रभु ने जो प्रार्थना दी है, छोटा सा प्रार्थना दिया, वो प्रार्थना तुम्हारा विश्वास योग्य प्रार्थना होना चाहिए। तुम्हारा प्रार्थना आनंदित प्रार्थना होना चाहिए। तुम्हारा प्रार्थना खड़खड़ा प्रार्थना नहीं होना चाहिए। तुम्हारा प्रार्थना दिखावट प्रार्थना नहीं होना चाहिए। तुम्हारा प्रार्थना रोज का रट्टा मारा हुआ प्रार्थना नहीं होना चाहिए। तुम्हारा प्रार्थना निरंतर बदलता जाना चाहिए। तुम्हारा प्रार्थना आशीर्वाद तक पहुंचाना चाहिए, वो आशीष तक लेकर जाना चाहिए। तब तुम थोड़े में जब प्रार्थना में विश्वास योग्य रहोगे, मैं तुझे बड़ा प्रार्थना करने का अधिकार ही दूंगा। आमीन। कभी कभी क्या होता है, कभी मेरे को पूछना पड़ता है, क्या मीटिंग में चले जाओ तो कुछ को पूछता है कि ये भाई साहब प्रार्थना कर सकते हैं क्या? मीटिंग में स्टेज पे बुलाना पड़ता है प्रार्थना के लिए, फिर प्रार्थना करता हूँ। दूसरा क्या बोलता मालूम है क्या? पास्टर प्रार्थना करता है लेकिन ठीक नहीं करता है, थोड़ा ऊपर से नीचे आता तो गड़बड़ कर देगा बोल के। तो मैं सोचने लगता हूँ भाई साहब 4 लोगों के बीच में प्रार्थना ठीक से नहीं कर पाएगा तो स्टेज में जाकर क्या प्रार्थना करेगा? हजारों लोग, लाखों लोगों के सामने, है ना? हम छोटी सी जगह पर प्रार्थना करना सीख लेंगे। कोई व्यक्ति आपका प्रार्थना सुनेगा, जब आपके प्रार्थना को सुनेगा, जब कहीं पर भी मीटिंग होगा तो व्यक्ति अगर आपको देख लेगा, हाँ फलाना भाई फलाना बहन, मैंने इसको प्रार्थना करते हुए सुना, ये बहुत अच्छा प्रार्थना करता है, तो आपको बताने की जरूरत है। वो ऑटोमेटिकली आपका नाम लेकर हजारों लाखों में खड़ा करके बोलेगा, बहन ये भाई प्रार्थना कर। जब आप गीत गाओगे, छोटा सा गीत, 4 लोगों के बीच में अच्छा गीत गाओगे, जब आपको पता चल
चलेगा कि मैं गीत गा रहा हूँ, कोई किसी ने आपके गीतों को सुना, तब कहीं पर मीटिंग रखा जाएगा, तब लोग आपको देख लेंगे कि अरे भाई ये बहन बहुत अच्छा गीत गाता है, भाई प्लीज आप आकर एक गीत गाओ। हालेलुया। अब छोटे से चीजों में विश्वास योग्य होना चाहिए, हमें बड़ा नहीं चाहिए, प्रभु मुझे ये दे, प्रभु मुझे वो दे, प्रभु मुझे ऐसा चाहिए, प्रभु वैसा नहीं चाहिए। नहीं, हमारे पास प्रभु का लिस्ट नहीं होना चाहिए। प्रभु कहता है कि मैंने तुझे थोड़ा दिया, उसमें तो विश्वास योग्य बन। हम छोटे से चीजों में अगर विश्वास योग्य नहीं बनेगा तो परमेश्वर के नजरों में हम बड़ा अधिकारी नहीं पा सकते। हम लोगों से बड़ा बड़ा बात कर पाएंगे, लोगों के सामने बड़े बड़े पदवी लेकर खड़ा हो जाएंगे, लेकिन परमेश्वर के नजर में अगर हम जीरो है तो जीरो ही रहेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। इसके लिए प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों को एक उपमान बताता है, एक एग्जाम्पल बताता है कि तुम थोड़े में विश्वासी रहो। जब तुम थोड़े में विश्वासी रहोगे, मैं तुझे बहुतों का अधिकारी दूंगा, बहुतों का अधिकार बनाऊंगा, बहुत चीजें मैं वहां पर रखूंगा, वो सारा चीजें का अधिकार मैं तुझे दूंगा, क्योंकि तूने थोड़ा में विश्वासी योग्य रहा। हालेलुया, कम और जोर से हालेलुया। भजन संहिता को पढ़ेंगे, भजन संहिता उसका 37वां 37 उसका 16वां वचन, भजन संहिता 37। धर्मी का थोड़ा सा धन दुष्टों के बहुत से धन से उत्तम है। दुष्टों के बहुत से धन से उत्तम है। तेलुगु में నీతిమంతునికి కలిగినది కొంచెమైనను हाँ బహుమంది భక్తిహీనుల కన్నా हाँ తన సంపత్తి కంటే శ్రేష్టము। आमेन, हालेलुया। धर्मी का थोड़ा सा धन, कितना सा धन? कम ऑन, यहाँ पर देखो प्लीज, यहाँ पर देखो, धर्मी का कितना धन चाहिए? कम ऑन, जोर से, कितना? थोड़ा सा, इतना सा बस हो गया। ज्यादा लिखा है वहां पर, कोंचम, थोड़ा सा। तुम्हारा जो कोंचम धन है, यानी कि थोड़ा सा धन है, वो किससे बड़ा है? दुष्टों के धन से बहुत बड़ा है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कम ऑन, यहाँ पर देखिए, हालेलुया। धर्मी कौन है? धर्मी लोग कौन है बताओ? हाँ, यस। अभी हम लोग यहाँ पर विश्वास से चलने वाले लोग हैं। अभी हम लोग कौन है? धर्मी लोग हैं। दुष्ट लोग कौन है? जो बाहर वाले हैं, राइट? दुष्ट लोग कौन है? जो बाहर वाले हैं। अभी बताओ, दुष्ट लोगों के पास धन ज्यादा है क्या? हमारे पास धन ज्यादा है? हाँ, हमारे पास रियली में पूछ रहा हूँ, आत्मिक। अभी चलिए आत्मा में मत करो, तो आत्मा का बाहर आ जाओ। रियली में दुष्टों के पास धन ज्यादा है क्या? हमारे पास धन ज्यादा है? दुष्टों के पास धन ज्यादा है। जो फालतू लोग रहते हैं, जो अलग अलग कामों का वो करते हैं, उसके पास कितना धन है? बहुत धन है। जो धर्मी रहते हैं, जो परमेश्वर के भवन में आकर बैठते हैं, उसके पास धन कितना है? थोड़ा सा। बाइबल क्या सिखाती है? धर्मी के पास जो धन है दुष्टों से उत्तम है। कभी क्या बोलते हैं, तेरा पैसा काम नहीं आएगा, वो आदमी ऐसा है, कितना रहने के बाद भी वो सुकून में नहीं रहता है, कितना पैसा रहने के बाद भी वो ठीक से गरीब के मदद नहीं करता है, तू ऐसा हो जाएगा, तू वैसा हो जाएगा, बोलकर हम दुष्टों को बोलते हैं कि नहीं बोलते? अरे इतना धन रखे क्या सरकार पर लेके जाएगा, तो मरेगा तो ऊपर लेके जाएगा। ठीक से रखे तो खाना तो खा, अच्छा इतना कमा के रखा, लेकिन ठीक से खाना भी नहीं खा पाता, क्योंकि डॉक्टर ने मना किया है खाने के लिए। अरे इतना धन संपत्ति रखा तूने, बंगला बांधा, इतना जो बड़ा बड़ा घर खरीदा, अरे तू उसमें से कुछ खा नहीं सकता है, तो तेरी जिंदगी क्या है? तू एक मामूली गरीब का, एक इतना घर रहने के बाद भी एक मामूली को गरीब को घर नहीं दे सकता है, तेरा धन क्या है? क्या लाभता क्या है? बोलकर लोग जो है उसको क्या करता है? ठोसते हैं, है ना? ठोसते हैं, उसको छेड़ते हैं, उसको क्या बदनाम करते हैं। लेकिन धर्मी के पास जो धन है वो किससे उत्तम है? दुष्टों से उत्तम है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हमारे पास जो है हम आनंद के साथ खा सकते हैं, हमारे पास जो है हम उत्साह के साथ खा सकते हैं, हमारे पास जो है परमेश्वर ने दिया हुआ धन है।
हम लोग क्या करते, दुष्टों का तेरा ये पैसा तेरे को पछेगा नहीं, कोई रूम भेजेगा तो 10 लाख की जगह पे 20 लाख रुपए का, वो पैसा फालतू में लिया, वो रूम लेके खरीदा ना, वो ऐसा किया ना, तेरा रूम कभी तूने ऊपर का पैसा किया है, तुमको पछेगा ना, तुमको झुलाव होएगा, तू हॉस्पिटल में जाएगा, तू ऐसा जाएगा बोलकर क्या करते हैं, बदुआ देते कि नहीं देते? तो उसका धन अच्छे क्या हमारा धन अच्छे? प्रेज़ द लॉर्ड। उसके पास 100 रुपए अच्छे क्या हमारे पास 1 रुपया अच्छा है? 1 रुपये में इसलिए छोटा सा एक चाय बना के तो पीगा, शांति से तो पीगा। लेकिन जो जिसके पास 100 रुपये है वो बोलेगा अरे 100 रुपये तो है, उसके अंदर इतना दलिंदर बढ़ गया, सब लोग दलिंदर गाली दे के क्या, अगर इसमें का चाय भी अगर मैं पी लूँ मेरे को प्रॉब्लम हो जाएगा। हालेलुया। धर्मी का धन दुष्टों के धन से उत्तम है, बाइबल हमें सिखाता है। भले लोगों के पास कितना है हमें को पता नहीं, लोगों के पास कितना घर है हमें ध्यान नहीं देना, लोगों ने कितना संपत्ति कमा के रखा हमको पता नहीं, लोगों को झूठ बोलकर, लोगों को मार कर, लोगों को बदनाम करके, लोगों को रोड पर समाप्त करके, एक परिवार को रोड पर लाकर वो सारा धन जो संपत्ति जमा करके रखता है, वो धन जो है उसका लाभ का नहीं है। लेकिन हम जो कमाते हैं मेहनत करके, जो पसीना कमाकर, रोज बिल्डिंग पे चढ़कर, फर्नीचर में बांध कर, बम्बू बांध कर जो कमा कर नीचे उतरता है, वो थोड़े समय हमारे लिए परमेश्वर का आशीष है। हमें ये नहीं सोचना कि प्रभु मेरे पास आज थोड़ा है, मेरे पास सैलरी इतना है, मेरे पास सैलरी उतना है, मुझे नहीं चाहिए प्रभु, ऐसे नहीं बोलना है। प्रभु आज जो भी है प्रभु तुझे धन्यवाद, तुझे धन्यवाद। विश्वास योग्य बना रहे, विश्वास। मैंने अपना जीवन का जो थोड़ा सा गवाही मैंने आपको बताया, गवाही बताया, मैं छोटा काम किया, वो छोटा काम में विश्वास योग्य बना रहा। कैसा बना रहा? विश्वास योग्य बना रहा। मुझे हर एक साइन में 10,000 15,000 उतना मेरे को मिलता था, अगर एक मेरे साइन करना तो छोटा चीज मिलता। एक साइन कर रहे हो तो मुझे मेरे सैलरी उतना नहीं, मेरी सैलरी कितना था? 4,000 सैलरी, 3,000 रुपये सैलरी थे मेरे उस समय में, उस जमाने में, वो टाइम पर 2005-4 में। और कटिंग करके कितना आता था? 2,800 रुपया आता था मेरे पास। लेकिन मेरे एक साइन में, एक साइन के अंदर, एक पेपर के ऊपर 5,000 मैं निकाल सकता था। लेकिन मैंने वैसा नहीं किया। मैंने बोला प्रभु धन्यवाद जो तूने मुझे ऐसा बुद्धि नहीं दी, प्रभु तुझे धन्यवाद जो तू मुझे ऐसा नॉलेज नहीं दिया। लेकिन प्रभु तुझे धन्यवाद, ये 2,800 रुपये में मैं संतुष्ट हूँ प्रभु बोलकर मैं विश्वास योग्य बनकर रहा, विश्वास योग्य बनकर रहा। आज वही कंपनी में प्रभु ने मुझे कहा था पहुंचाया है ना, आज हजारों लोगों सामने खड़ा किया, विश्वास योग्य बनकर रहा। मैंने उस समय नहीं देखा कि मुझे इतना पैसा मिल रहा, उतना पैसा मिल रहा, नो, मैंने नहीं देखा। मैंने विश्वास योग्य बना। किसके नजरों के सामने? परमेश्वर के नजरों के सामने विश्वास योग्य बना। प्रभु तुझे धन्यवाद, जो भी तूने 2,800 रुपये क्यों ना हो मुझे मिल रहा, प्रभु तुझे धन्यवाद, धन्यवाद बोलकर हमेशा कहा। जब पगार आता दुख होता था, क्या 2,800 रुपये पगार, दुख होता था, लेकिन फिर भी प्रभु को धन्यवाद दिया। आज मैं प्रभु को तो लाखों भी धन्यवाद दूंगा, वो भी कम है। आमीन। दुष्टों का धन से अच्छा एक धर्मी के पास जो धन है वो परमेश्वर की ओर से है। प्रेज़ द लॉर्ड। आज हमारे पास रोज अगर हम 100 रुपये भी कमाते ना, प्रभु तुझे धन्यवाद, इस 100 रुपये में से मैं तुझे कुछ देना चाहता हूँ। परमेश्वर उससे आशीष के स्वरूप में वो स्वीकार करेगा। एबेल ने क्या किया? कैन ने क्या किया? कैन के पास बहुत था, बहुत सारी चीजों था, उसने रखा, अर्पण किया, दिल से किया नहीं, वापस ले लिया थोड़ा। परमेश्वर को बस छीन के बोले परमेश्वर तूने मेरा ये सारा बलि क्यों स्वीकार नहीं किया? परमेश्वर आवाज आता है कि तेरे पास जो था, तेरे पास बहुत था, लेकिन तूने थोड़े में अविश्वासी दिखा दिया। एबेल ने जो किया वो संपूर्ण रीति से मेरे लिए किया, इसके लिए मैंने एबेल का बलि को स्वीकार किया। हमारे पास थोड़ा है ना, थोड़े में से प्रभु को देखकर देखो ना, प्रभु कहता है मुझे देखकर देखो, परीक्षा करो, मैं तुझे आशीष देता हूं कि नहीं। मुझे परको बोला है। हालेलुया। कभी कभी हम लोन निकालने के लिए जाता है, कभी कभी इधर भी आता रहेगा, पता नहीं, लोन आता भी है, कोई बैंक वाला आता है ना, वो बोलते हैं
बहन मुझे एक बार मेरे को विश्वास तो करके देखो ना, मैं आपको इतना पक्का बोला ना, आपको 35,000 पहले तो मिलेगा, लेकिन 30,000 रुपये कैसे भी आपको मैं बैंक से लोन निकाल के दूंगा। थोड़ा विश्वास तो रखो, बोलते कि नहीं। जब हम लोग क्या करते हैं उसके ऊपर विश्वास कर लेते हैं, और वो व्यक्ति क्या करता है, वो 30,000 रुपये ला कर देता है। भाई आपने जो बोला विश्वास के साथ बोला, और मैंने आपके ऊपर विश्वास किया, आपने 30,000 बोला, 30,000 ला के दिए, है ना। एक विश्वास उसके ऊपर करने से अच्छा थोड़ा सा विश्वास प्रभु पर भी तो करो। प्रभु कहते हैं मुझ पर थोड़ा तो विश्वास है, तूने मनुष्य के ऊपर विश्वास कर लिया, उसने तेरे तसल्ली के लिए लाकर दे दिया। तुझे नहीं पता है उसको कितने लोग मना कर रहा था, लेकिन मैंने उस मैनेजर से बात किया, तब जाकर 30,000 रुपये ला कर दिए। अब तुझे लगता है उस मैनेजर ने तुझे दिया? नहीं, उससे मैंने बात किया, तब जाकर 30,000 रुपये तेरे पास आए, ताकि तेरा विश्वास उसके ऊपर है। और जिस दिन तू उसके ऊपर रखने सच्चा विश्वास, जिस दिन मुझ पर रखेगा, तुझे 30 करोड़ के तक मैं लेकर जाऊंगा। मैं कम ऑन 30 करोड़ का बात किया मैंने। हालेलुया, हालेलुया। स्टैंडिंग में 30 करोड़ नहीं चाहिए, ताली बजाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। तुम थोड़ा सा विश्वास योग्य में रहोगे तो परमेश्वर तुझे बहुतों का अधिकारी बनाएगा। हालेलुया, कम ऑन जोर से। यहोशू उसका 6वां अध्याय, जोशुआ चैप्टर 6 वर्स 18। यहोशू का किताब उसका 6वां अध्याय व्यवस्था विवरण के बाद आता है 5वां पुस्तक के बाद 6वां पुस्तक, 6वां अध्याय उसका 18वां वचन। कम ऑन जल्दी से, और तुम जोर से, स्ट्रॉन्ग। और तुम अर्पण किए हुए वस्तुओं से सावधानी से अपने आप को अलग रखो। ऐसा ना हो कि अर्पण की वस्तु ठहराकर बाद में उस 18 वचन पढ़ रहे, 18 वापस पढ़। और तुम अर्पण की हुई वस्तुओं से सावधानी से अपने आप को अलग रखो। ऐसा ना हो कि अर्पण की वस्तु ठहराकर बाद में उसी अर्पण की वस्तुओं में से कुछ ले लो। और इस प्रकार इस्राएली छावनी को भ्रष्ट करके उसके कष्ट में डाल दो। तेलुगु में पढ़ो। శపింపబడిన దానిలో కొంచెమైనను మీరు తీసుకొనిన ఎడల మీరు శాపగ్రస్తులై ఇశ్రాయేలుల बस शपी मैंने कि शाप के चीजों में जो तुम डालते हो, उसमें से अगर तुम थोड़ा भी ले लोगे तो तुम्हारे पास क्या आ जाएगा? शाप आ जाएगा। कोई फलाना चीज बेचता है, कुछ भी बेचता है, भाई आपका निकालने का थोड़ा मुझे भी दे दो, बोलते हैं ना। उसमें से निकाल के लेना, थोड़ा मुझे भी दे दो, वो चीज क्या हो गया? शापी चीज हो गया। तेरे को रूम भेजेगा, तेरे को फलाना बिल्डिंग भेजेगा, वो मैं तेरे को बेचने को मदद किया ना, थोड़ा उसमें से मुझे तो दे दे। वो आपको नहीं पता वो कहाँ का धन है, वो धन किधर का है आपको नहीं मालूम, लेकिन आपने वो चीज में से उठा के थोड़ा ले लिया, उसमें का दलिंदर तुमने क्या करके लिया? अपने घर में लाकर ले लिया। प्रेज़ द लॉर्ड। शाप का वस्तु में से अगर तुम थोड़ा भी अगर तुम ले लो, तुम्हारे जीवन में शाप आ जाएगा।
आशीष के चीजों में से तुम थोड़ा सा आशीष ले लो तो वो आशीष तुम्हारे पास आ जाएगा। धर्मी का संपत्ति थोड़ा है, प्रभु को धन्यवाद, लेकिन दुष्टों के धन में से अगर तुम थोड़ा भी धन तुम ले लोगे, तुम्हारे घर में दुष्टता आ जाएगी। प्रभु का दिया हुआ थोड़ा बस होगा, उसमें तुम विश्वास योग्य बनोगे ना, तो परमेश्वर तुझे उन्नत स्थान में लेगी। और वो हमसे कोई भी छीन नहीं सकता, कोई गवर्नमेंट नहीं छीन सकता, कोई मोदी सरकार नहीं छीन सकता, क्योंकि ये धन कहाँ से आया है? स्वर्ग से। स्वर्ग का धन कोई भी चोरी नहीं कर सकता। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। वो शापित का चीज हिंदी में ठीक से नहीं लिखा है, तेलुगु में बहुत अच्छा लगा। हाँ, मेरे वापस पढ़ो। हाँ, కొంచెమైనను इस्राइल को लेकर थोड़ा सा चीज तुमने पलाना देश से ले लिया, वो पलाना चीज थोड़ा देश से लेकर इस्राइल देश में लेकर आया, और जो इस्राइल देश में लेकर आया पूरा इस्राइल देश को तुमने क्या कर दिया? श्राप से भर दिया। हम इस्राइल की जगह पर हम अपने घर को रख लेना। थोड़ा पलाना चीज, किसी और का चीज हम अपने घर पे लेकर आएंगे तो हमारा घर क्या होगा? पूरा श्राप से भर जाएगा। थोड़ा सा चीज, ये थोड़ा बहुत काम करता भाई, थोड़ा बहुत काम करता। कभी कोई बोलते ना, अरे वो पोलम तूने ले लिया, वो खेती तूने ले लिया, सब कुछ ले लिया, भाई थोड़ा भी याद नहीं आया मेरा तुझे? बोलते कि नहीं? हेलो, आप उससे पूछ रहे हो, बोलते ना, थोड़ा भी मेरा याद नहीं आया तुझे? थोड़ा, अरे इतना तो याद किया रहेगा, इतना भी याद नहीं आया तेरे को? वो थोड़ा ना बहुत भारी होता है। थोड़ा हम लोग को इतना सा लगता है, लेकिन वो थोड़ा जो है पहाड़ बन जाता है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। गेहाजी क्या किया? गेहाजी ने क्या किया? एलिया के साथ में सेवकाई किया। सेवकाई करने के बाद कुछ लोग किसको लगा था? उससे पहले किसको लगा था? एक सेनापति। कौन है वो? माय गुडनेस। एलिया ने किसके श्राप को निकाला? पानी में किसको डुबाया? प्रजापति। सेनापति कौन है? माय गॉड, मतलब मैं जितना बोलेगा सब भाई भैंस पानी में। हम छोटे छोटे देखा, हम छोटा से विश्वास योग्य नहीं रहेंगे, ऐसे वचनों पर हम लोग ध्यान नहीं रखेंगे। मतलब आप अब ये बताओ, आप लोग ये सारे वचनों में विश्वास योग्य है या नहीं? आप ही खुद बताओ, तो मैं नहीं कुछ बोलेगा। है या नहीं? नहीं है तो फिर हम लोगों को कैसा अधिकार बड़ा मिलेगा? बड़ा आशीष कहाँ से मिलेगा? अगर ये सारे चीज़ अगर तुमको स्टोरी अगर नहीं मालूम है, बाइबल का मेन स्टोरी अगर आपको नहीं मालूम है, हम कितना भी 10 ऐसा माइक लंबा रख के भी बोलेगा ना, फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज हमें पता ही नहीं। कभी कभी हम लोग बोलते हैं लेकिन ये चीज़ नहीं पता है। एक सिस्टर अगर उसको प्रार्थना देगा, अम्मा आप आके प्रार्थना करो बोलेगा, तो क्या बोलेगा सिस्टर बाजू वाला? ఇది వచ్చిందా ప్రార్థనకి? ఈ విషయమన్నీ తెలుసు నాకు. ఎంత తెలుసు? విషయమంతా తెలుసు. करेक्ट? ये प्रार्थना करेगा क्या? इसके बारे में मुझे सब मालूम है, किधर बैठता है, किधर उड़ता है, और इसका खानदान कौन है, खानदान तक माई बोलता है, वहाँ तक उसका खानदान तक जाता हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। क्या करता है? इसका प्रार्थना क्यों बुलाया? ये प्रार्थना करेगा क्या? ये बहन कैसा मुझे मालूम है, ये भाई कैसा मुझे मालूम है, इसका नहीं, इसका खानदानी तालीम है, इसका खानदान बहुत अच्छा है। क्यों? उसके बारे में पूरा मुझे पता है ना, लेकिन इसके बारे में पूछो तो किसी को भी नहीं मालूम। फिर हम लोग विश्वास योग्य है या नहीं है? तो कहाँ से प्रभु हमें आशीषित करेगा बताओ? हम एक चीज़ को अगर हम नहीं समझेंगे, हम एक चीज़ को हम लोग उठाएंगे नहीं, तो कैसे विश्वासी योग्य बनेंगे?
हालेलुया, कम ऑन जोर से हालेलुया, हालेलुया। वो सारा जो कोढ़ का बीमार है गेहाजी ने उसने उठा लिया। कहता है कि ये गेहाजी कहाँ गया था? स्वामी में कहाँ पर मिले? गेहाजी मेरा आत्मा तेरे पीछे पीछे दौड़ कर आ रहा था, मैंने देखा, तू देखा उसे सेनापति से तूने सारी चीजों को ले लिया, मैं जानता हूं। तो क्या बोलता पता है सेनापति को? उसका जो धलिंदर था ना, उसका जो श्राप था ना, वो तूने उठा कर ले गया। परमेश्वर के दास, मैंने तो कुछ नहीं, थोड़ा सा सोना, 4 छत्तर, 4 कपड़े तो लिया, कहाँ है वो? मैंने जाकर अपने घरों में उसे खड्डा खोद कर दफना कर छुपा के रखा। उसका दलिंदर, उसका श्राप तूने अपने घर में लाके रख लिया। एलिया बोलकर हालेलुया, उसका दलिंदर, उसका श्राप तूने अपने घर में लाके रख लिया है। उसका श्राप, उसका पाप पूरा निकल गया, लेकिन उसका जो भी श्राप पाप था तूने अपने घर में लाके रख लिया। हम लोग कभी कभी ऐसे ही करते हैं, थोड़ा सा धोना, थोड़ा थोड़ा बहुत भारी करते। क्या कहा एलिया ने? उसका श्राप, उसका दलिंदर जो था उसका मिट गया, वो पाप से छुटकारा हो गया। लेकिन तूने क्या किया? उस दलिंदर से धन लेकर, उस दलिंदर से संपत्ति लेकर, उस दलिंदर से उसका श्राप लेकर क्या किया? तूने अपने घर में लाकर खड्डा खोद कर छुपा के। और वो गेहाजी क्या होता है पता है? खोट से भर जाता है, खोट से भर जाता है, वहां से निकल गया। बोलते कभी तेरा आने वाले खानदान तक ये श्राप नहीं जाएगा। थोड़ा सा लिया, कितना लिया? ये थोड़ा जो है बहुत भारी काम करता है। थोड़ा में विश्वासी योग्य रहना चाहिए। हालेलुया। आखिरी पढ़ेंगे सबोपदेशक उसका 10वां अध्याय समाप्त करेंगे। सबोपदेशक उसका 10वां अध्याय नीति वचन के बाद सबोपदेशक आ गया 10वां अध्याय उसका पहला वचन को पढ़ेंगे। मरी हुई मक्खियों के कारण गंधी का तेल सड़ने और बसाने लगता है और थोड़ी सी मूर्खता बुद्धि और प्रतिष्ठा का गड़ा देती है। तेलुगु गड़ा देता तेलुगु सबोपदेशक नीचे वचन करवता 10वां अध्याय नीति वचन भजन संहिता कीर्तना తర్వాత ఏమి नीति वचन को क्या बोलता है? सामवेद का बाद प्रसंगी। दसवां अध्याय उसका पहला वचन आज ही पढ़ लेंगे। ओके, मैं हिंदी में पढ़ता हूँ, वापस से ध्यान दीजिएगा। मरी हुई मूर्ख मक्खियों के कारण गंधी का तेल सड़ने और बसाने लगता है। मरी हुई मक्खी मतलब क्या है? मरी हुई मक्खी मधुमक्खी, राइट? मधुमक्खी क्या करता है? उसका तेल जो सड़ने लगता है और बसाने लगता है, और बसाने लगने के बाद और थोड़ी सी मूर्खता मतलब जिसको मूर्ख बुद्धि नहीं रहता ना, थोड़ी सी मूर्खता बुद्धि और प्रतिष्ठा को घटा देती है। हालेलुया। व्यक्ति समझदार है, यहाँ पे देखो, अभी व्यक्ति क्या है? समझदार है, नॉलेज बहुत अच्छा है,
वो मधुमक्खी का जो जाड़ बना के रखा है उसके सामने जाकर ऐसा खड़ा रहेगा और पत्थर जाके सामने जाकर पत्थर मार गया उधर ही खड़ा रहेगा, तो क्या हो, क्या होगा? वो बुद्धिमान है क्या बेवकूफ है? क्या है वो? सामने झाड़ है, पत्थर में मार के उधर ही ऐसा खड़ा है, वो होशियार है क्या बेवकूफ है? थोड़ा सा बुद्धिमान, थोड़ा बुद्धि होगा, थोड़ा, मैं सारी चीज़ों को ले बुद्धि धन श्राप ये सारे चीज़ को मैं बता रहा हूँ, थोड़ा में से थोड़ा सा मूर्खता उस बुद्धिमानी तक नहीं लेके जाएगा, लेकिन जो बुद्धिमान जो व्यक्ति है वो मूर्खता में उतर जाएगा। मैं समझता हूँ अगर मक्खी को, मैंने बहुत सुना है, क्या सुना मैं बोलेगा, मैं बहुत सुना है मक्खी काटता है बोलता है, मक्खी काटता बोलता है, वो मधुमक्खी बहुत काटता बोलता है, मैं देखता है ना बोलकर सामने खड़ा रहेगा, पत्थर मारेगा और ऐसा काटा देगा। तो मैं बुद्धिमान व्यक्ति मूर्ख बना के नहीं बना, वो आके मुझे संभालेगा क्या, प्यार करेगा क्या करेगा? ऑब्वियसली काटेगा। तो उसमें बुद्धिमान है क्या मूर्खता है? वचन वही सिखाता है, सबोपदेशक वही बोलता है, थोड़ा सा मूर्खता, थोड़ा सा बुद्धिमान को इस्तेमाल करो, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। हालेलुया, कम और जोर से हालेलुया। दाऊद महाराज क्या था, वो कुछ भी नहीं समझ में आया, उसको क्या करना क्या नहीं करना बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है। हालेलुया, कम और यहाँ पे ध्यान दो, कलिश ध्यान दो जरा। थोड़ा सा मूर्ख था, थोड़ा बुद्धिमान, दाऊद के पास कुछ भी नहीं था, लेकिन वो जानता था मैं आराधना करना परमेश्वर को मैं जानता हूँ बोलकर वो एक जगह पर आराधना करता था, लेकिन उसको एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल गया, एक अच्छा सहभागी मिल गया और एक अच्छा परमेश्वर के ओर से पोजीशन मिल गया। लेकिन दाऊद को मालूम है क्या राजगद्दी कैसा चलाना चाहिए। अगर आपको प्राइम मिनिस्टर बनाएगा भाई साहब, आपको मालूम है प्राइम मिनिस्टर का काम क्या रहता है? आपको मालूम है? नहीं मालूम है। उसको पार्लियामेंट को कैसे चलाना जाता आपको पता है? उस महासभा में बैठकर क्या भाषण करना आपको पता है? नहीं पता है। लेकिन फिर भी अगर प्रभु आपको वहां पर लेकर जाएगा तो आपको चलाएगा कौन? आमीन। दाऊद को परमेश्वर ने वही बोला, परमेश्वर मैं इतना बड़ा राजगद्दी लेकर क्या करूं? दाऊद मैं तुझसे बोल रहा हूं, तू अभी जगह छोड़ और राजमहल में प्रवेश कर। आमीन। कहाँ पे प्रवेश कर? राजमहल में प्रवेश कर। इस्राएल का राजा तुझे बनाएगा। माय गॉड, मेरा घर में मेरा ही नहीं चलता तो इस्राएल का कहाँ पे चलेगा? क्या बोलता है? प्रधानमंत्री बना देगा नरेंद्र को। हाँ, इंडिया का प्रधानमंत्री बना देगा। नरेंद्र क्या बोलेगा? मेरे को 2 बाल्टी पानी नहीं मिलता है तो पूरा इस्राएल को कहाँ से पानी देगा मैं इंडिया को? प्रेज़ द लॉर्ड। बराबर नरेंद्र क्या बोले? 2 डब्बा मुझे पानी नहीं मिलता है नल में तो मैं भारत को पानी कहाँ से लाकर दूंगा? बोले 2 डब्बा मुझे तो मिल रहे थे, ये 2 डब्बा बहुत गड़बड़ लाकर सच्ची। ये थोड़ा सा ना कभी कभी हमारा मुंह से भी निकलता, क्या निकलता बोले? थोड़ा सा पानी आता है ना, उसमें भी टाइम पे नहीं पहुंचेगा तो थोड़ा पानी मिलने के भी चला जाता है ना। प्रेज़ द लॉर्ड। वो थोड़ा ना बहुत भारी पड़ता है। वो बोलेगा वो थोड़ा तेरे को मिलता था ना, वो भी आज के बाद नहीं मिलेगा। थोड़ा सा बुद्धि, थोड़ा सा मूर्खता में अगर हम आ जाएंगे ना, दूसरे को फर्क नहीं पड़ेगा, हमको फर्क पड़ेगा जरूर। क्योंकि हम कौन है मालूम है? परमेश्वर की बच्चे हैं। हालेलुया। हम ज्योतिनगर से अलग है, पूरे डोंबिवली से अलग है, हम पूरा महाराष्ट्र से अलग है, पूरे हिंदुस्तान से अलग है, हम सबसे अलग है क्योंकि हम परमेश्वर के बच्चे हैं। हमें फर्क पड़ेगा, दूसरे लोगों को पढ़े या नहीं पढ़े हमको फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम बुद्धिमान होकर मूर्खता का काम करेंगे तो हमें फर्क पड़ेगा। हालेलुया, कम और जोर से हालेलुया। ये दाऊद राजमहल में प्रवेश कर। मैं तो राजमहल को जानता भी नहीं प्रभु, इस्राएल लोगों को चलाना किस तरह मैं नहीं कुछ जानता। मैं उस रास्ते जाता लोग मुझे भगा डालते हैं। परमेश्वर तो मुझे कैसे इस राजमहल में प्रवेश करने के लिए कहता है? तभी वो गाना को बांधता है, यीशु राजा तेरे महल में रात दिन में बैठा रहूं। आमीन। वो प्रवेश में कैसे करूं? उस महल में कैसे प्रवेश करूं? मैं तो एक छोटा सा पहाड़ पे बकरियों को चलाता परमेश्वर,
मैं उस महल में, दाऊद मैंने कहा तुझे उस महल में प्रवेश कर, मैंने कहा तुझे बस परमेश्वर में नहीं कर सकते। दाऊद मैंने तुझसे कहा उस महल में प्रवेश कर। दाऊद जब प्रवेश करता है ना, सारे सैनिक लोग अपने आंखों को झुकाते, सरों को झुकाते, क्योंकि वो दाऊद राजमहल में प्रवेश कर रहा है। हालेलुया, हालेलुया। जैसे ही वो प्रवेश करने लगता है, घुटने टेकता है और सारे लोग उसके सामने अपने सरों को झुकाते हैं, तब हाथ उठाकर ये शब्दों को कहता है कि यीशु राजा तेरे महल में रात दिन में बैठा रहूं। एक कहां से उठाकर राजमहल में दाऊद को अंदर प्रवेश कर चुके। वो क्या किया राजमहल में? स्तुति की, आराधना किया, अपना नहीं चलाया, परमेश्वर से जो जो सुनता था लोगों को वही बताता गया। हालेलुया। आज हमारे पास थोड़ा कुछ आ जाता है, हम अपने चलाते, लेकिन परमेश्वर का शब्द एक भी बार में नहीं सुन सकते। प्रभु बोलता मैं तुझे इतना अच्छा पोजीशन दिया, तूने क्या किया? अपने हिसाब से चलाया, तुझे उस जगह से मैं अभी उठार दूंगा बोलकर परमेश्वर कहता है। सौल को क्या किया? लोगों ने तुझसे कहा कि लोगों ने कहा मुझे राजा चाहिए, मैंने तुझे चुना और मैं तुझे राजा बना दिया और तू राजा बन के कुछ साल निकाला, लेकिन तू लोगों का सुना, अपना चलाए, लेकिन मेरे सन्निधान में एक समय पर भी बैठ के प्रार्थना नहीं किया। परमेश्वर तू क्या चाहता है कि मैं तेरे इस्राएल के साथ में करूं बोलकर एक भी बार तू नहीं पहुंचा। सौल मैं तुझे उस रात के से उतार दूंगा बोलकर कहा, और वो उसे उतार भी दिया और एक गरीब व्यक्ति को सीधा उठाकर राजमहल में प्रवेश करवा दिया। आज हम भी उसका हक बन सकते हैं, लेकिन कब? थोड़ा सा विश्वास में बने रहेंगे तब। हम थोड़ा, मूसा ने क्या किया? 40 रात 40 दिन लोगों को चलाया, प्रार्थना करा, 40 साल इस्राएल लोगों को कनान देश से छुड़ा के लाया, लेकिन कितना बड़ा गलती किया उसने? कितना बड़ा गलती किया? छोटा सा गलती किया। क्या गलती किया उसने? परमेश्वर ने बोलेगा तू उस पत्थर से बात कर, उस पानी आ जाएगा, लेकिन मूसा ने अपना घमंड बताकर बात नहीं किया। उसने क्या किया? वापस लाठी मारा। परमेश्वर कहता है मैं तुझसे जो बोला तूने नहीं किया, तूने इतना मेहनत किया, सब ठीक है, लेकिन तू कनान देश में प्रवेश नहीं कर पाएगा। सोचो 40 साल 50 साल का 400 साल चलाने वाला लोगों को आज उसका गति क्या है? छोटा सा गलती, लोगों को फर्क नहीं पड़ेगा। बोलते कि कभी कभी हमारे मुंह से निकलता है, क्या निकलता होता है? हम इतना महान परमेश्वर को महिमा देते हैं, हमारी चीज पैसा है, लेकिन एक दरिंदर व्यक्ति, बेकार व्यक्ति, लोगों को गालियां देना, मारपीट करना, लोगों को छीनना, वो कितना साल जी रहा देखो ना। वो साल इसके लिए जी रहा, उसका पाप का घड़ा अभी तक फूटा नहीं। कभी लोग बोलते हैं ना, जिस दिन इसका पाप का घड़ा फूटा पूरा देश में मालूम पड़ जाए। कभी वो लोग बोलते हैं ना खुद ही, इसने गलती किया, भाई ने बहन ने गलती किया, लेकिन इसका गलती जब लोगों को मालूम पड़ेगा तब पता चलेगा। बोलते हैं ना परमेश्वर जब तक संभाल के रखता, उससे अच्छा हम लोग हैं जो थोड़ा सा हमारे पास है, मेहनत का पैसा हमारे पास है, कष्ट का पैसा हमारे पास है, ईमानदारी का पैसा हमारे पास है, पसीने का पैसा हमारे पास है, उस पर तुम थोड़ा सा विश्वास योग्य होगा, परमेश्वर तुझे अधिक से अधिक आशीष करेगा। आमीन, हालेलुया। थोड़ा सा विश्वास में लेना चाहिए, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं। आज जो भी आपके पास प्रभु ने दिया है, प्रभु तुझे धन्यवाद। जो भी आज मेरे पास है तुझे धन्यवाद बोलकर प्रभु को धन्यवाद हमेशा दिया करो। रोज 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 सुबह शाम प्रभु को धन्यवाद दिया करो। प्रभु आपको धन्यवाद, आज पानी नहीं मिला, प्रभु तुझे धन्यवाद, लेकिन मैं विश्वास करता हूँ आने वाले टाइम पर मुझे तू पानी देगा। प्रभु आज मुझे 2 डब्बा मिला, 3 डब्बा मिला, प्रभु धन्यवाद जो तूने मुझे एटलीस्ट आज के दिन मुझे जरूरत जो था उतना डब्बा तो पानी मिला, बोलकर प्रभु तुझे धन्यवाद। झगड़ा किसी से नहीं किया। वचन क्या सिखाता है? जो प्यासा है ना उसको पानी देना सीखो। खुद प्यासा मत रहो, दूसरों को प्यासा मत रहो। कोई एक डब्बा पानी मांगे उसे पानी दे दो। परिस्थिति देखकर देखो उसका परिस्थिति क्या है, उसका हालत क्या है। कोई तुम्हारे पास रंग भी भर के रखा है, फिर भी तुम आके जबरदस्त लगा रहे हो, ये करके लगा, ये आटा उठा हमारा लगाया बोलकर तुमको पता उसका परिस्थिति क्या है, तुम उसका आदत को समझना चाहिए। उल्टा आप क्या करना चाहिए पता है? ठीक है बहन आप आकर लगा लो। जब आप किसी को एक डब्बा दान करते हो ना, परमेश्वर तुम्हारे लिए 10 डब्बा तैयार करके रखता है। जिस दिन एक डब्बा तुम किसी का अधिकार से छीन कर अपना डब्बा लगाओगे,
तो आने वाले 10 दिन तक कोई दवा एक पानी आपको, जब आप तड़पोगे ना, एक घुट पानी आपको कोई देगा नहीं। आज प्रभु हमारे ज्योतिनगर में क्या कर रहा है, परीक्षा ले रहा है। मैं देखता हूँ इस टोड़े में तो कितना विश्वास योग्य है। आज 10 मिनट का पानी में आ रहा है, इस 10 मिनट का पानी में तो कितना विश्वास योग्य है, तो कितना लोगों का गरीब का मदद करता है, कितना रोज एक गिलास एक डब्बा में से पानी दूसरे को पिलाता है। तुम्हें खाना खिलाने की जरूरत नहीं है, वचन हमें खाने की बात नहीं करता है, वचन हमें सिखाता है गिलास पानी का। लोग आज मुझे बोलने में शर्म भी नहीं आता, कुछ रहता है, मैं जैसे ही बिस्लेरी खरीद कर एक डब्बा ऐसा फोड़ने लगता हूँ, कोई व्यक्ति गरीब लड़का कोई आकर भाई थोड़ा सा पानी मिलेगा बोलता है, मैं ये नहीं देखता कि मैंने 20 रुपए का खरीदा, मुझे प्यास लगा है और उसको मैं पी के दूंगा, तो वो नहीं सोचता है, वापस पैक करता हूँ, पानी देके बेच देता, क्योंकि बस मेरे पास ताकत है दूसरा 20 रुपए का बिस्लेरी खरीदना, मेरे पास ताकत है, इसके लिए मैं जाकर वापस खरीदता हूँ। लेकिन उस भाई का गति क्या है, उसके पास क्या परिस्थिति, उसके पास अभी उसको पानी का प्यास लगा है, उसके पास पानी नहीं है, परमेश्वर ने तेरे पास भेजा, क्या वो भाई जाकर पानी पी रहा है, उससे मांग और तुझे देगा। और हम लोग क्या करें, भगा रहे उसे। तो परमेश्वर हमारे परीक्षा लेता है, मैं तेरा विश्वास देख रहा था कि तेरा विश्वास का था क्या, आज तूने इसको ऐसा भगाया, कल तुझे कोई ऐसा तुझे भगाया। हालेलुया। जैसा हम दूसरों के साथ बर्ताव करेंगे, लोग हमारे साथ तो वैसा ही करेंगे। वचन संहिता में सिखाता है, यीशु मसीह स्वयं एक उपमान, एक उपदेश देता है। हम ये नहीं बोलना चाहिए कि हमारा घर का उठा के पूरा दे दो, नहीं, हम अपने परिस्थिति भी देखना चाहिए और लोगों का परिस्थिति भी देखना चाहिए। हमारे पास आज तो है, कल भी देगा, परसों भी देगा, लेकिन उसके पास आज नहीं है, उसका क्या, शायद हमारा एक डब्बा का पानी से उसका जान चला जा सकता था, शायद एक डब्बा का पानी से हमारा उसका जान उसका हम लोग बचा सकते थे। एक डब्बा बहुत बड़ा काम करते सर, बहुत बड़ा काम। जिस दिन हम लोग सीख लेंगे ना, थोड़ा सा चीज हमारे पास बुद्धिमान होकर मूर्खता का काम करेंगे ना, उस व्यक्ति का जान भी जा सकता है एक डब्बा की वजह से। आपके पास एक डब्बा का ताकत नहीं है, भाई एक लोटा पानी पी लो, कल मैं आपके लिए कुछ ना कुछ इंतजाम करूंगा। लेकिन उस भाई को कभी भी कोई आपसे पानी मांगने के लिए, कोई भी गरीब व्यक्ति आया, कोई भी आया, उसको मना नहीं करना, मना नहीं करना। प्रभु क्या बोलता वचन, तुम्हारे पास है, तुम्हारे पास अभी है, उसके पास नहीं है, उसके पास जो नहीं है उसको और दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा, समझ आ रहे, तुम्हारे पास है, स्टैनली के पास अभी है, नरेंद्र के पास नहीं है। अभी जो नहीं है नरेंद्र के पास, परमेश्वर कहता है कि उसे मैं और भी दूंगा। लेकिन जो स्टैनली के पास जो है, उसे जो है उसे वो भी छीन लिया जाएगा। यीशु मसीह बोलते, कोई और पतरस, लूका, मरकुस नहीं बोलते। यीशु मसीह क्या बोलते हैं, इसके पास है, इसके पास नहीं है, जिसके पास नहीं है उसको मैं दूंगा, जिसके पास है उसके पास जो भी है सब मैं निकाल कर उसको दूंगा। इसका मतलब उसके जगह पे ये आ गया। समझ रहे बात को? थोड़ा सा विश्वास हमारा कहां से खाली कर जाए। किसी को एक व्यक्ति डब्बा पानी मांगता है, दे दो, प्रभु तुझे धन्यवाद बोलकर दे दो। कोई एक गिलास पानी मांगते हैं, प्रभु तुझे धन्यवाद दो। मतलब के लिए यूज मत करो, क्योंकि हमारा प्रभु मतलब ही नहीं है, मतलब भी परमेश्वर नहीं है। किसी का शक्ल देकर बात नहीं करता। कभी कभी क्या होता पता है, वो आएगा प्रेज लॉर्ड किसको करेगा, किसको एक को प्रेज लॉर्ड नहीं करेगा, एक को पानी देगा, हाँ उसको ब्रदर उसको पानी नहीं देगा, सब बात नहीं करता, उसको क्या पानी देगा। दिस इज रॉन्ग। मैंने क्या कहा, लोगों को फर्क पड़े या नहीं पड़े, लेकिन हमें फर्क जरूर पड़ेगा, क्योंकि हम यीशु को जानते हैं। वो यीशु को क्या कहा, यीशु मसीह ने सूली पर मारा, क्या बोला, हे परमेश्वर ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं, ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं, लेकिन इसे क्या कर दूं, क्षमा कर। लेकिन जो जान रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, भाग रहे हैं। कौन जान रहे हैं, 6 लोग जान रहे, सब कुछ मानने में, वो लोग क्या कर रहे हैं, भाग रहे हैं। लेकिन ये नहीं जानते, ये लोग क्या कर रहे हैं, इसे क्या कर दूं, क्षमा कर।
वैसा हम जानते हैं, जो नहीं जानते उसको छोड़ो, लेकिन हम जो करेंगे हमारे फर्क जो जरूर पड़ेगा। हम किसी को मदद नहीं करेंगे लेकिन हमारे पास तो तकलीफ आएगा जरूर। Praise the Lord। इसके लिए तुम थोड़े में विश्वासी होके रहना। कितना में? तमाम जोर से, कितना में? थोड़े में विश्वासी होके रहना। आमीन। आया करेंगे। एक बार उस खुदा से कहेंगे, खुदा मुझे थोड़े में विश्वासी योग्य बना, मुझे थोड़े में विश्वासी योग्य बना, मुझे ज्यादा नहीं चाहिए। थोड़ा सा दुष्ट का धन हमारे घर में आने से हमारा घर पूरा सर्वनाश हो सकता है। दुष्टों का धन, पैसा, सोना चांदी हमारे घर में आने से हमारा घर श्राप में बदल सकता है। लेकिन तेरा थोड़ा सा आशीष हमारे जीवन, हमारे परिवार को बदल सकता है। तेरा थोड़ा सा महिमा हमारे घर को बदल सकता है। तेरे थोड़ा सा आशीर्वाद हमारे जीवन में आशीष ला सकता है। थोड़ा सा, केवल थोड़ा सा खुदा। यदि हम आज आपको थोड़ा सा अर्पण कर रहे हैं प्रभु जी, विश्वास करते खुदावन आने वाले दिनों में हम भरपूर कटनी काटेंगे। धन्यवाद। मैं चाहता हूँ 1 मिनट के लिए आप प्रार्थना करें। आप उस थोड़ा सा विश्वासी योग्य में बढ़ना है, थोड़ा सा विश्वासी योग्य में। कहे कि प्रभु आज जो भी मेरे पास है तुझे धन्यवाद। जो भी मेरे पास है, जितना भी है, मुझे दूसरे पर भरोसा नहीं, बस तुझ पर भरोसा है। आपको धन्यवाद। सारा महिमा आपको देता हूँ खुदावन। प्रभु यीशु नासरी के नाम से प्रार्थना करता हूँ पिता, आमीन।